हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट आज हम इस वीडियो में कंटिन्यू करेंगे डिटरमिनेंट टॉपिक को। आज हम इस वीडियो में टॉपिक पढ़ेंगे माइनर्स, कोफैक्टर्स, एडजॉइंट, वो भी न्यू एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग। और हमने लास्ट वीडियो में बेटा डिस्कस किए थे टॉपिक्स सिंगुलर मैट्रिक्स, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स एंड एरिया ऑफ ट्रायंगल। लास्ट वीडियो में हमने ये टॉपिक डिस्कस किए थे। आज हम बेटा कंटिन्यू करेंगे टॉपिक माइनर्स। माइनर्स देखो बेटा बहुत जनरल टर्म है। इफ वी टेक द एलिमेंट ऑफ द डिटरमिनेंट एंड डिलीट और रिमूव रो एंड कॉलम कंटेनिंग दैट एलिमेंट एंड द डिटरमिनेंट लेफ्ट इज कॉल्ड माइनर ऑफ दैट एलिमेंट, इट इज डिनोटेड बाय एमआईजे। व्हाट इज एमआईजे? एमआईजे इज माइनर्स। माइनर्स मींस, मीनिंग ऑफ दिस टर्म मींस बेटा, अगर इफ वी हैव अ मैट्रिक्स, वी हैव अ टर्म लाइक दिस टर्म A11, A12, मैट्रिक्स A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32, A33. अगर बेटा इफ दीज टर्म्स आर माइनर्स, इफ यू वांट टू फाइंड द फर्स्ट माइनर दैट इज M11 मींस फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। देखो बेटा, डिलीट और रिमूव the row and column containing that element, delete and remove the element containing that element means 1 and 1, delete and remove karoge jo remaining part dikhai dega, remaining determinant beta jo dikhai dega, this term is known as minus. This term is known as minus and this is determinant and its simplification is also possible. Clear hai beta? By example dekho beta, clarity aayegi. With example like if we have these elements and find out karne hai beta minus, 4 minus are possible in this case, 4 minus possible hai beta in this case and 4 minus hai. For first element 2 means for M11 we delete ith row and jth column. Ith row and jth column delete karoge beta, remaining term dikhai degi 6. This is our first minor. Next term beta, if we write M12, first row second column place, first row second column means 3 element. For this term our minor is only 4. Next term beta, M21 means second row and first column delete karoge, second row and first column matlab 3 is your remaining element. And similarly M22 means beta remove karo second row and second column and the remaining part is 2 is your final answer. Clear hai? These terms are minors. And in case of 3x3 matrix, in case of 3x3 matrix, similar term hai beta. For M11, matlab for first element, for 4, minors aa jayenge beta, first row and first column hataoge, this term is 1094. This term is known as minor, first minor. And simplify karoge, this is 4 minus 0, this term is equal to 4. Second minor means beta, M12 means beta, First row means again 4, 3, 6 and second column. First row and second column delete karo. First row and second column. First row beta in second column delete karo. First row and second column delete. Remaining part is 2084. And this number is 8 minus 0. 8. Similarly M13 means first row and third column delete karoge, remaining term is 2189. This is 18 minus 8. This term is equal to 10. Similarly, agar next term aayegi beta, like M21 means this row, second row and first column delete beta. M21, second row and first column delete, and the remaining terms are 3694.
3, 6, 9, 4 is your remaining elements. And answer is 12 minus 54. Clear, students? These terms are minor. Similarly, M22, M23, M31, M32 and M33 are also possibles. Directly question dekho beta. In case of objective questions, kis tarah aayega question? Only single term find out. Find the minor of A22. Only single term find out karna hai beta. A22 minor find out karoge. Minor of only part A22. Means, minor of A22 means, minor of this part, minor of this term, second row, second column element, this element is A22. A22 element hai beta. Second row and second column delete karo beta. Second row and second column delete karoge and M22 aa jayega, means minor of A22. This part is 1, 1, 2, 9. Now subtract karo beta, this is 9 minus 2. 9 minus 2 is equal to 7. This is your final answer, and the final option is C option is your final answer. Clear hai beta? Bahut bahut easy topic. Normally row and column delete karoge and final answer aa jayega. Cofactor beta, similar to minus hi hai. Cofactors, the cofactor of an element, cofactor of an element aij is defined as -1 raised to power i + j times the minors of the element. That is denoted by Cij or capital letter Aij. Cij or by Aij. Cij, it means as Cij is equal to -1 raised to power i + j into Mij. Minors find out karoge in a similar manner, and -1 raised to power i + j karoge beta. i + j. सेम टर्म आ जाएगी, कोफैक्टर्स. देखो बेटा, अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन फाइंड द कोफैक्टर्स ऑफ ओनली टू नंबर्स. फाइंड आउट करना है बेटा कोफैक्टर्स ऑफ टू एलिमेंट्स A21. बेटा चेक करो, A21 मींस A, कोफैक्टर ऑफ A21. A21 मींस C21. दिस टर्म इज रिटन एज -1 raised to power sum of these two terms, 2 plus 1 into 2 row and first column delete karo beta. Second row and first column delete karo, and the remaining part is minor, means term bachegi beta 3 minus 2 5 2 3 minus 2 5 2, and multiply karoge beta this term minus this term. And bahar number ho jayega -1 cube. -1 cube is -1. -1 cube means odd number hai, odd power hai, that means -1 ho jayega. 6 plus 10. This term is equal to -16. 3, 2, 6, 5 and -2. Clear hai students? Now, next term beta, A31 means C31 find out karo beta. C31 means third row and first column. Delete karo beta. Third row and first column delete karo beta. Third row and first column delete karoge. Third row and first column means -1 raised to power 4. -1 raised to power 4. And remaining two elements are, third row and first column delete karoge, 3 minus 2 minus 5 and 6. 3 minus 2 minus 5 and 6 elements dekho beta. -1 raised to power 4 means even term, 1 aa jayega positive number, and 6 3 the 18 internal term, minus into minus plus and minus. This term is -10, and this term is equal to 8. ऑप्शन चेक करो बेटा, ए ऑप्शन ही करेक्ट ऑप्शन है. C21 इज -16 एंड दिस टर्म इज 8. क्लियर है स्टूडेंट्स? इजी कंसेप्ट, कोफैक्टर्स बहुत इजी कंसेप्ट है बेटा. क्वेश्चन है, लेट Aij, कैपिटल Aij डिनोट्स द कोफैक्टर ऑफ द एलिमेंट दिस टर्म, एंड
ऑफ दिस डिटर्मिनेंट गिवन है द वैल्यू ऑफ ए वन वन मीन्स फर्स्ट एलिमेंट इनटू ए थ्री वन मीन्स कोफैक्टर ऑफ थर्ड एलिमेंट, कोफैक्टर ऑफ थर्ड एलिमेंट, ए थ्री टू कोफैक्टर ऑफ दिस एलिमेंट, ए थ्री टू ए थ्री थ्री मीन्स एक्चुअली थ्री कोफैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं बेटा, ए थ्री वन, ए थ्री वन मीन्स फर्स्ट कोफैक्टर मीन्स माइनस वन रेज टू पावर फोर इंटू माइनस वन रेज टू पावर फोर इंटू बेटा डिलीट करो जो रिमेनिंग टर्म दिखाई देगी, रिमेनिंग टर्म इज माइनस थ्री फाइव जीरो फोर, माइनस थ्री फाइव जीरो फोर बेटा माइनस वन रेज टू पावर फोर इज इवन टर्म पॉजिटिव नंबर, दिस टर्म इज 12 माइनस 12 माइनस 0, आंसर बचेगा बेटा माइनस 12, दिस इज ए थ्री वन, ए थ्री वन माइनस थ्री फोर जीरो फाइव माइनस 12 हो जाएगा बेटा, ए थ्री टू बेटा सेकेंड को फैक्टर जो रिक्वायर्ड है ए थ्री टू, ए थ्री टू मतलब माइनस वन रेस टू पावर फाइव, माइनस वन रेस टू पावर फाइव, ए थ्री टू मीन्स थर्ड रो एंड सेकेंड कॉलम डिलीट करो, थर्ड रो एंड सेकेंड कॉलम डिलीट करोगे बेटा टू फाइव सिक्स फोर, दिस टर्म इज इक्वल टू माइनस माइनस वन रेस टू पावर फाइव मीन्स ऑड नंबर है माइनस आ जाएगा, दिस टर्म इज एट माइनस थर्टी, एट माइनस थर्टी इज इक्वल दिस टर्म इज इक्वल टू ट्वेंटी टू आ जाएगा बेटा, ट्वेंटी टू, एट माइनस थर्टी इज ट्वेंटी टू, नेक्स्ट टर्म इज बेटा ए थ्री थ्री, ए थ्री थ्री रिक्वायर्ड है नेक्स्ट टर्म, माइनस वन रेस टू पावर सिक्स, माइनस वन रेस टू पावर सिक्स एंड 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 ए थ्री थ्री मीन्स बेटा वैल्यू डिलीट करोगे थर्ड रो एंड थर्ड कॉलम द रिमेनिंग पार्ट इज टू माइनस थ्री सिक्स जीरो, माइनस थ्री सिक्स जीरो बेटा जीरो एंड प्लस 18 हो जाएगा इंटरनल टर्म माइनस इनटू माइनस प्लस 18, दिस टर्म इज इक्वल टू 18, दिस नंबर इज इक्वल टू 18, क्लियर है स्टूडेंट्स? नाउ दीज आर वैल्यूज ऑफ ए थ्री वन ए थ्री टू एंड ए थ्री थ्री मीन्स को फैक्टर्स, ए वन वन ए वन टू ए वन थ्री मीन्स जो फर्स्ट नंबर है बेटा दिस इज ए वन वन, दिस नंबर इज ए वन वन, ए टू टू ए, ए वन टू ए वन थ्री, नाउ वैल्यू पुट करोगे बेटा इन दिस टर्म, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो इन दिस पार्ट बेटा, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे इन दिस टर्म, ए वन वन ए थ्री वन ए वन टू ए थ्री टू ए वन थ्री ए थ्री थ्री, ए वन थ्री ए थ्री थ्री हो जाएगा ए थ्री थ्री, ए वन वन मीन्स बोलो बेटा ए वन वन मीन्स फर्स्ट एलिमेंट एंड द फर्स्ट एलिमेंट इज ए वन वन मीन्स फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट एलिमेंट मीन्स बेटा टू, ए वन वन मीन्स फर्स्ट एलिमेंट इंटू ए थ्री वन, ए थ्री वन मीन्स माइनस ट्वेल्व, ए वन टू ए वन टू ए वन टू मीन्स बेटा माइनस थ्री एंड ए थ्री टू, ए थ्री टू इज ट्वेंटी टू, ए वन थ्री मीन्स बेटा फाइव एंड ए थ्री थ्री, ए थ्री थ्री इज 18, दिस टर्म इज इक्वल टू माइनस 24 माइनस 66 प्लस 90 बेटा दिस टर्म इज इक्वल टू जीरो आ जाएगा, कोई डाउट है बेटा? नॉर्मलाइज को फैक्टर्स फाइंड आउट करोगे बेटा एंड मल्टीप्लाई विद एलिमेंट्स, डायरेक्टली आंसर हो जाएगा, और कोई डाउट है बेटा? डायरेक्टली एज अ रिजल्ट भी याद कर पाओगे बेटा, इफ अगर एज अ रिजल्ट याद करोगे लाइक दिस टर्म, देखो रिजल्ट है बेटा फॉर मैट्रिक्स फॉर स्केल मैट्रिक्स, इफ वी मल्टीप्लाई एलिमेंट्स, इफ वी मल्टीप्लाई एलिमेंट्स, इफ वी मल्टीप्लाई एलिमेंट्स विद को फैक्टर्स ऑफ अदर टर्म, इफ वी मल्टीप्लाई द एलिमेंट्स विद को फैक्टर्स ऑफ अदर टर्म्स, इफ वी मल्टीप्लाई द एलिमेंट्स विद को फैक्टर्स ऑफ अदर टर्म्स एंड एड करोगे देन आंसर इज जीरो आएगा, हर बार आंसर जीरो आएगा, लाइक दिस टर्म, लाइक लास्ट क्वेश्चन, मल्टीप्लाई द एलिमेंट्स ऑफ ए वन वन एंड कोफैक्टर्स ऑफ अदर रो, कोफैक्टर्स ऑफ अदर रो मींस एलिमेंट ऑफ फर्स्ट रो मल्टीप्लाई विद द कोफैक्टर्स ऑफ थर्ड रो, देन आंसर 100% जीरो आएगा बेटा, डायरेक्टली भी पॉसिबल है मींस आंसर लिखना, मींस इफ एनी एलिमेंट्स ऑफ एनी रो
मल्टीप्लाई विद कोफैक्टर्स ऑफ एनी अदर एलिमेंट्स ऑफ एनी रो, मल्टीप्लाई द कोफैक्टर्स ऑफ एनी अदर रो करोगे एंड ऐड करोगे, आंसर जीरो आएगा बेटा, हर बार आंसर जीरो आ जाएगा बेटा। एंड अगर एलिमेंट्स विद कोफैक्टर्स ऑफ सेम टर्म मल्टीप्लाई करोगे, एलिमेंट्स ऑफ एनी रो विद कोफैक्टर्स ऑफ सेम टर्म मल्टीप्लाई करोगे, एलिमेंट्स ऑफ एनी रो विद कोफैक्टर्स ऑफ सेम रो मल्टीप्लाई करोगे, देन दिस टर्म इज इक्वल टू डिटरमिनेंट ऑफ ए। इफ दिस टर्म इज डिटरमिनेंट ऑफ ए, एलिमेंट्स विद कोफैक्टर्स ऑफ सेम टर्म मल्टीप्लाई करोगे, देन दिस टर्म इज इक्वल टू डिटरमिनेंट ऑफ ए। बट एलिमेंट्स विद कोफैक्टर्स ऑफ अदर रो विद अदर रो करोगे, देन दिस टर्म इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? नाउ मींस डायरेक्टली ऑप्शन पॉसिबल है इन लास्ट क्वेश्चन। क्लियर है? जीरो। अदरवाइज कंप्लीट भी करोगे फिर भी आंसर आ जाएगा आपका बेटा, अगर कंप्लीट भी करोगे फिर भी आंसर आ जाएगा। नाउ एडजॉइंट बेटा, एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स, एडजॉइंट इज इक्वल टू ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर्स, मींस कोफैक्टर्स हैं, इट्स टर्म का ट्रांसपोज करोगे, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर्स इज नोन एज एडजॉइंट, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर इज नोन एज एडजॉइंट, मींस फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड आउट करोगे ऑल कोफैक्टर्स, देन इट्स ट्रांसपोज करोगे, दिस टर्म इज इक्वल टू एडजॉइंट आ जाएगा। किस तरह बेटा? लाइक दिस क्वेश्चन, द एडजॉइंट ऑफ दिस टर्म, द एडजॉइंट ऑफ दिस मैट्रिक्स, फाइंड आउट करोगे एडजॉइंट ऑफ दिस मैट्रिक्स। देखो बेटा एडजॉइंट किस तरह आ जाएगा बेटा, एडजॉइंट फॉर फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्टली वी फाइंड आउट कोफैक्टर्स ऑफ ऑल द एलिमेंट्स, कोफैक्टर्स बेटा, कोफैक्टर ऑफ C11, C11 means minus 1 raised to power 1 plus 1 is 2, 1 plus 1 is 2, and the remaining element, first row, first column delete karo, 0, 1, 4, 3, this term is equal to minus 1 square is positive number, 0 into 3, 0, minus 4, and the final answer is minus 4. Next cofactor means beta C12, C12 means minus 1 raised to power 3, minus 1 raised to power 3, एंड फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम डिलीट करो बेटा, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, रिमेनिंग पार्ट इज 1143, दिस टर्म इज इक्वल टू 3 माइनस 4 एंड माइनस साइन बाहर आ जाएगा, दिस टर्म इज इक्वल टू 1, सेकेंड कोफैक्टर इज 1, C13 मींस माइनस 1 रेस टू पावर 4, माइनस 1 रेस टू पावर 4 मींस C13, फर्स्ट रो एंड थर्ड कॉलम डिलीट करो बेटा, रिमेनिंग टर्म इज 1044 एंड दिस टर्म इज इक्वल टू 4 माइनस 0, 0 बाहर पॉजिटिव नंबर आ जाएगा, 4 इज योर फाइनल आंसर। नेक्स्ट टर्म C21 बेटा, दिस टर्म इज इक्वल टू माइनस 1 रेस टू पावर 3, माइनस 1 रेस टू पावर 3, 21 सेकेंड रो एंड फर्स्ट कॉलम डिलीट करो बेटा, this term is equal to minus 3, minus 3, 4, 3, minus 1 cube is minus, this term is equal to minus, and minus 9 and plus 12, 12 minus 9, 3, bahar aa jayega minus 3, C22 means minus 1 raised to power 4, minus 1 raised to power 4, 2, remaining part bachega beta, minus 4, minus 3, 4, 3, and this term is equal to minus 12, plus 12, and answer is 0. C23 means minus 1 raised to power, beta dekho, minus 1 raised to power, minus 5, and remaining, second row and third column delete karo, second row and third column, this is minus 4, minus 3, 4, 4, this number is equal to minus, minus 16 plus 12, means 4 हो जाएगा बेटा। C31 next term आएगी बेटा, C31 means minus 1 raised to power 4, minus 1 raised to power 4, बेटा cancel करोगे, remaining term is minus 3, this is your final answer, means answer term बचेगी minus 3, C32, मैं directly सॉल्व कर रहा हूं बेटा, बिल्कुल डायरेक्टली सॉल्व। नाउ C32 मींस
रिमूव करो दीज टू टर्म्स, डायरेक्टली सॉल्व करो, माइनस फोर इंटू वन माइनस फोर, वन इंटू माइनस थ्री मीन्स पॉजिटिव हो जाएगा, माइनस फोर प्लस थ्री दिस इज माइनस माइनस वन मीन्स माइनस वन रेज टू पावर फाइव, एंड माइनस फोर प्लस थ्री माइनस वन एंड दिस टर्म इज इक्वल टू वन. एंड लास्ट एलिमेंट इज बेटा, लास्ट एलिमेंट इज इक्वल टू सी थ्री थ्री मीन्स सी थ्री थ्री मीन्स माइनस वन रेज टू पावर सिक्स. डायरेक्टली करो बेटा सॉल्व, माइनस वन रेज टू पावर थ्री, माइनस वन रेज टू पावर थ्री मीन्स माइनस फोर सॉरी जीरो एंड प्लस थ्री दिस टर्म इज इक्वल टू थ्री. नाउ दीज आर कोफैक्टर्स लिखो बेटा इन मैट्रिक्स फॉर्म, राइट कोफैक्टर्स इन मैट्रिक्स फॉर्म. नाउ राइट कोफैक्टर्स इन मैट्रिक्स फॉर्म दैट इज इक्वल टू कोफैक्टर्स इन मैट्रिक्स फॉर्म लिखोगे बेटा, कोफैक्टर्स इन मैट्रिक्स फॉर्म दैट मीन्स सी आई जे इज इक्वल टू माइनस फोर वन फोर माइनस थ्री जीरो फोर माइनस थ्री वन थ्री, दीज आर कोफैक्टर्स. एंड नाउ इट्स एडजॉइंट इज इक्वल टू, एडजॉइंट ऑफ ए इज इक्वल टू ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर्स, एडजॉइंट ऑफ ए इज इक्वल टू ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर्स. ट्रांसपोज फाइंड आउट करो बेटा, ट्रांसपोज ऑफ दिस टर्म दिस इज माइनस फोर. ट्रांसपोज मीन्स कन्वर्ट करो फर्स्ट रो इन टू फर्स्ट कॉलम. लास्ट वीडियो में मैंने ट्रांसपोज के ऊपर डिस्कस किया है, देख सकते हो लास्ट वीडियो. माइनस थ्री जीरो फोर माइनस थ्री वन थ्री दिस टर्म इज योर ट्रांसपोज. एंड दिस इज सेम एज अगेन एज अ क्वेश्चन, एडजॉइंट ऑफ एन आएगा बेटा, एडजॉइंट ऑफ एन एंड दिस टर्म इज इक्वल टू सेम एज अ क्वेश्चन मीन्स दिस टर्म इज ऑल्सो इज इक्वल टू एन मीन्स एडजॉइंट ऑफ एन इज इक्वल टू एन हो जाएगा, मीन्स एडजॉइंट ऑफ दिस क्वेश्चन इज इक्वल टू अगेन एन हो जाएगा बेटा. लेंथी है बट अच्छा क्वेश्चन है फॉर थ्री टू फोर मार्क्स, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाएगा एग्जाम्स में, एडजॉइंट. नाउ बेटा नेक्स्ट टर्म इज बहुत इंपॉर्टेंट चीज, एनसीईआरटी कंसेप्ट है, एडजॉइंट ऑफ टू क्रॉस टू मैट्रिक्स. डायरेक्टली फाइंड आउट करोगे, कोई कोफैक्टर्स नहीं करोगे बेटा, कोई भी टर्म फाइंड आउट नहीं करोगे, डायरेक्टली एडजॉइंट फाइंड आउट हो जाएगा फ्रॉम दिस टर्म. किस तरह बेटा, फॉर अ स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर टू, ऑर्डर टू मीन्स टू क्रॉस टू मैट्रिक्स, इफ दिस टर्म इज गिवन द एडजॉइंट ऑफ ए कैन ऑल्सो बी ऑब्टेन्ड, कैन ऑल्सो बी ऑब्टेन्ड बाय इंटरचेंजिंग ए वन वन एंड ए टू टू. देखो बेटा इंटरचेंजिंग ए वन वन एंड ए टू टू, इंटरचेंजिंग ए वन वन एंड ए टू टू एंड बाय चेंजिंग साइंस ऑफ ए वन टू एंड ए टू वन, चेंजिंग साइंस ऑफ दिस टर्म. देखो बेटा एडजॉइंट मेंशन है, इंटरचेंज द एलिमेंट ऑफ ए वन वन एंड ए टू टू, इंटरचेंज करोगे बेटा ऊपर चला जाएगा ए टू टू एंड ए वन वन, एंड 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 चेंज द साइन ऑफ दिस डायगोनल, चेंज द साइन ऑफ दिस डायगोनल मीन्स ए वन टू एंड ए टू वन, साइन चेंज करोगे बेटा नेगेटिव टर्म आ जाएगी. क्लियर है, याद रखना बेटा इंपॉर्टेंट टर्म है, डायरेक्टली एडजॉइंट फाइंड आउट करना. मीन्स आंसर देखो बेटा, ओरली आंसर आ जाएगा, ए एक मैट्रिक्स गिवन है, नाउ फाइंड आउट करो इट्स एडजॉइंट बाय यूजिंग लास्ट रिजल्ट. इंटरचेंज द एलिमेंट्स ऑफ मेन डायगनल, बेटा इंटरचेंज करो एलिमेंट्स ऑफ दिस डायगनल, इंटरचेंज हो जाएगा बेटा फोर एंड वन, एंड चेंज द साइन ऑफ अदर डायगनल, चेंज द साइन ऑफ अदर डायगनल, साइन चेंज करो बेटा फॉर दिस डायगनल, चेंज द साइन ऑफ दिस डायगनल, इंटरचेंज ही करोगे, ओनली साइन चेंज एंड दिस टर्म इज योर एडजॉइंट. इंटरचेंज द एलिमेंट्स ऑफ मेन डायगनल, इंटरचेंज द एलिमेंट ऑफ मेन डायगनल एंड चेंज द साइन ऑफ दिस डायगनल, देयरफॉर दिस इज एडजॉइंट एंड बी ऑप्शन इज योर करेक्ट आंसर. बेटा देखो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा विदाउट एनी कोफैक्टर्स. क्लियर है स्टूडेंट्स, बहुत बेसिक क्वेश्चन है. नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ एडजॉइंट बेटा, अच्छी प्रॉपर्टीज है, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज, एंड उम्मीद करना कि इन प्रॉपर्टी के ऊपर 100% क्वेश्चन आएगा इन फर्स्ट टर्म के अंदर. ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, फॉर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है. ए इंटू एडजॉइंट ऑफ ए करोगे और एडजॉइंट ऑफ ए इंटू ए करोगे बेटा, देन दिस टर्म इज इक्वल टू डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू आइडेंटिटी मैट्रिक्स. डायरेक्टली आंसर आ जाएगा बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू आइडेंटिटी मैट्रिक्स. कोई एडजॉइंट मीन्स देयर इज नो नीड ऑफ कोफैक्टर्स एंड नो नीड ऑफ एडजॉइंट,
डायरेक्टली आंसर हो जाएगा बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू आइडेंटिटी मैट्रिक्स। नेक्स्ट हमें बेटा इफ यू वांट टू फाइंड डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ऑफ ए, अगेन नो नीड ऑफ एडजॉइंट मींस नो नीड ऑफ कोफैक्टर्स, नो नीड ऑफ एनी टर्म्स, आंसर इज डिटर्मिनेंट ऑफ ए रेज टू पावर एन माइनस वन हो जाएगा बेटा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए रेज टू पावर एन माइनस वन। एंड अगर डबल टाइम बेटा एडजॉइंट फाइंड आउट करना है, एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट ऑफ ए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्टली डिटर्मिनेंट ऑफ ए करोगे एन माइनस टू। बेटा एन इज ऑर्डर, ऑर्डर मीन्स 2x2 मैट्रिक्स और 3x3 मैट्रिक्स। इफ इट इज अ 2x2 मैट्रिक्स देन ऑर्डर इज 2, एंड इफ इट इज 3x3 मैट्रिक्स ऑर्डर इज 3। मीन्स अगर 2x2 मैट्रिक्स है देन एन यूज करोगे बेटा 2, अगर 3x3 मैट्रिक्स है देन एन यूज करोगे बेटा 3। नाउ अगर डबल एडजॉइंट फाइंड आउट करना है बेटा, डायरेक्टली आंसर आ जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए एन माइनस टू इंटू ए। एंड अगर डिटर्मिनेंट ऑफ दिस टर्म फाइंड आउट करना है, नो नीड ऑफ एनी टर्म, डिटर्मिनेंट ऑफ ए रेज टू पावर एन माइनस टू स्केयर, एन माइनस वन स्केयर हो जाएगा बेटा। बहुत इजी टर्म्स है बेटा। एंड एडजॉइंट ऑफ ए ट्रांसपोज, अगर फर्स्टली ट्रांसपोज करोगे देन एडजॉइंट करोगे, और फर्स्टली एडजॉइंट करो देन ट्रांसपोज करो, आंसर इज सेम। एडजॉइंट ऑफ ए इंटू बी इज इक्वल टू एडजॉइंट ऑफ बी इंटू एडजॉइंट ऑफ ए। एंड अगर एनी कॉन्स्टेंट नंबर आ जाए बेटा, इंटरनल पार्ट एनी कॉन्स्टेंट नंबर आ जाए, कॉन्स्टेंट नंबर बेटा बाहर आ जाएगा विद पावर एन माइनस वन, ए रेज टू पावर एन माइनस वन। सारी ही प्रॉपर्टीज इंपॉर्टेंट है, बट कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम्स में आ सकते हैं। फर्स्ट दिस मतलब फर्स्ट फोर जो ऐसी प्रॉपर्टीज हैं बेटा जो बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर योर फर्स्ट टर्म एग्जाम्स, जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है फर्स्ट फोर प्रॉपर्टीज। देखो बेटा डायरेक्टली क्वेश्चन करोगे बाय यूजिंग प्रॉपर्टी, इफ ए इज इक्वल टू दिस टर्म गिवन है, डिटर्मिनेंट गिवन है, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एडजॉइंट ऑफ ए। देयर इज नो नीड टू फाइंड कोफैक्टर्स एंड नो नीड टू फाइंड एडजॉइंट। डायरेक्टली बेटा सॉल्व करोगे एडजॉइंट ऑफ ए इज इक्वल टू, बाय फॉर्मूला है बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ ए रेज टू पावर एन माइनस वन। चेक करो बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू एन माइनस वन हो जाएगा बेटा। नाउ इन दिस केस ऑर्डर इज बेटा, ऑर्डर बोलो, दिस इज 3x3 मैट्रिक्स, 3x3 मैट्रिक्स, देन इट्स ऑर्डर इज मींस वैल्यू ऑफ एन इज, इन दिस केस 3x3 मैट्रिक्स मींस वैल्यू ऑफ एन इज इक्वल टू 3 हो जाएगा बेटा। That means this term is equal to determinant of A power 3 minus 1. Therefore, answer is equal to determinant square. Adjoint of A answer is determinant of A square. Now, find out karo beta determinant of A. Determinant of A. Bahut simple hai. Agar scalar matrix hai, if it is a scalar matrix, then determinant is directly multiplication of these terms. In case of diagonal matrix, determinant is multiplication of these three numbers. In case of diagonal matrix, determinant is multiplication of these three numbers. Now means it is a diagonal matrix, therefore determinant is A cube. Determinant is A cube. And adjoint of A is equal to A cube power 2. Determinant of A raised to power A cube power 2 means this is equal to A power 6. A power 6 is value of determinant of adjoint of A. Sorry, determinant of adjoint of A is equal to A power 6 is your final answer. Koi doubt hai beta? Bahut easy concept. Properties use karoge, question aayega. Bahut umeed hai beta ki aap first term mein एडजॉइंट बेस्ड प्रॉपर्टी के ऊपर क्वेश्चन आएगा। नाउ बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट ऑफ ए मींस डीईटी मींस डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है बेटा ऑफ व्हिच टर्म एडजॉइंट ऑफ ए। डायरेक्टली फाइंड आउट हो जाएगा बाय यूजिंग प्रॉपर्टी डिटर्मिनेंट ऑफ ए पावर एन माइनस वन स्केयर। नाउ अगेन n is order 3x3 hai, that means value of n is 3. Put karoge beta, this is determinant of A. N minus 1, this is 3 minus 1, 2 square. That means this is equal to determinant of A raised to power 4.
एंड फाइंड आउट करो डिटर्मिनेंट ऑफ ए, डिटर्मिनेंट ऑफ ए फाइंड आउट करोगे बेटा, बट इन दिस क्वेश्चन नो नीड टू फाइंड डिटर्मिनेंट, बिकॉज देखो हर बार नीचे टर्म है जो 14 गिवन है, इन ऑल द ऑप्शन जो टर्म गिवन है दिस इज 14, दैट मींस 100% श्योर डिटर्मिनेंट इज 14. फॉर अगर करना है बेटा चेक कर दो डिटर्मिनेंट ऑफ ए, नॉर्मल फाइंड आउट भी करोगे कोई मुश्किल नहीं है, डायरेक्टली पूरा भी फाइंड आउट करोगे देन आंसर आ जाएगा दिस टर्म इज इक्वल टू 14. पता है ना बेटा डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना, लास्ट वीडियो में मैंने प्रॉपर डिस्कस किया है डिटर्मिनेंट, चेक करना. देयरफॉर दिस इज 14 रेज टू पावर 4 एंड दिस इज योर ए ऑप्शन, ए ऑप्शन इज योर फाइनल ऑप्शन. बहुत इजी है प्रॉपर्टीज के ऊपर क्वेश्चन के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. नेक्स्ट बेटा क्वेश्चन बेस्ड ऑन है फर्स्ट प्रॉपर्टी ए इंटू एडजॉइंट ऑफ ए, नो नीड टू फाइंड एडजॉइंट अगेन. ए इंटू एडजॉइंट ऑफ ए इज इक्वल टू डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू आइडेंटिटी मैट्रिक्स. आइडेंटिटी ऑफ एन है, एन मींस बेटा ऑर्डर इज इन दिस केस इज 2, देयरफॉर दिस इज आइडेंटिटी ऑफ 2 मैट्रिक्स. फाइंड आउट करो बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ दिस टर्म, डिटर्मिनेंट ऑफ दिस मैट्रिक्स फाइंड आउट करो बेटा. ए मैट्रिक्स गिवन है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए फाइंड आउट करो बेटा. 3, 2, 1, 4 दिस टर्म इज इक्वल टू 12 - 2, 10. डिटर्मिनेंट ऑफ ए इज इक्वल टू 10. पुट करो बेटा वैल्यू 10 इंटू आइडेंटिटी मैट्रिक्स 1, 0, 0, 1. मल्टीप्लाई करोगे बेटा दिस टर्म इज 10, 0, 0, 10 एंड दिस इज आवर वैल्यू ऑफ ए इंटू एडजॉइंट ऑफ ए एंड ऑप्शन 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 बी इज योर फाइनल आंसर. ऑप्शन बी इज योर फाइनल आंसर, बी ऑप्शन बेटा फाइनल आंसर हो जाएगी. क्लियर है बेटा, कोई डाउट? आई थिंक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टर्म्स है. प्रॉपर्टीज ऑफ एडजॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है जो कि पेपर में आ सकती है फर्स्ट टर्म के अंदर. बेटा इस वीडियो को अच्छी तरह से देखना, इसके ऊपर प्रॉपर्टीज ऑफ एडजॉइंट के ऊपर क्वेश्चन आएगा आपके लिए. और नेक्स्ट वीडियो में प्लस टू की नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेके आऊंगा इनवर्स के क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट होंगे टर्म 1 के लिए. थैंक यू स्टूडेंट.